दोस्तों, मुंबई कर के लिए बहुत ही जबरदस्त साल की शुरुआत हुई है 2026। जहां पर शुरुआत हुई उसी में ही जी हां आपको बरसात हो गई। सोचिए, एक तरफ तापमान इतनी तेजी के साथ गिरावट, दूसरी तरफ हवा क्वालिटी भी शुद्ध। कितना शानदार साल की शुरुआत हुई है। भगवान करे इसी प्रकार से जी हां बता दे पूरा साल लोगों का बहुत ही बेहतरीन तरीके से बीते। और जी हां, जिस प्रकार से आशीर्वाद दिया है ऊपर से भगवान ने, वो काफी ज्यादा सुहाना था। देख सकते हैं, अचानक किसी को उम्मीद नहीं थी। 31st की नाइट बीती रही थी।